कई बार हमें ऐसा एक्सपीरियंस हुआ है कि हम मीटिंग्स में बोल तो रहे हैं लेकिन कोई सुन ही नहीं रहा, या फिर ग्रुप कॉन्वर्सेशंस में हम अपना पॉइंट पुट फॉरवर्ड तो करना चाहते हैं लेकिन कोई ध्यान ही नहीं दे रहा, जैसे हम इनविजिबल से हो गए हों। ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारा वोकल प्रेजेंस एब्सेंट होता है। इसको कैसे बढ़ाना है आइए जानते हैं। अक्सर मैंने देखा है लोग अपनी वॉइस को गले से खींचते हैं। इससे वॉइस में एक स्ट्रेंथ नहीं मिल पाती या एक स्टेबिलिटी नहीं मिल पाती। इसके विपरीत हमें अपने डायफ्राम को एंगेज करना है बोलते वक्त। अब वो कैसे करना है? एक बहुत सिंपल सी एक्सरसाइज है। आप अपना एक हाथ, एक पाम पेट पे रखिए, रीढ़ की हड्डी सीधी रखिए और एक गहरी सांस अंदर भरिए ताकि आपका पेट फूले, आपका पेट बाहर आए। और जब आप हवा बाहर छोड़े तो आपको मुंह से छोड़नी है, और जैसे आप एक शीशे पर फॉग बना रहे हो, एक मिरर पे फॉग बना रहे हो, वैसे ये ऐसे करीब 10 बार कीजिए और इसके 3 राउंड्स कीजिए, या हर रोज़ आप 1 मिनट भी इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इससे होगा क्या कि आपका डायफ्राम एक्टिवेट होगा, आपकी वॉइस को डायफ्रामेटिक सपोर्ट मिलेगा और वहाँ से आपकी वॉइस को स्ट्रेंथ और स्टेबिलिटी मिलेगी। तो ये एक्सरसाइज कीजिए और आपकी वॉइस में क्या फ़र्क पड़ता है मुझे ज़रूर बताइए।